It's a miscellaneous exercise 24E, and you will see that most of the sums coming here, we have already done them. Okay, so what I want to focus on is मुझे आपको ओजाइफ के सम्स करवाने हैं. ओजाइफ सम्स हमने लास्ट लेक्चर में किया है. व्हाट इज ओजाइफ? ओके, वी हैव डन ओजाइफ. सो ओजाइफ के जो सम्स होते हैं, वेयर यू फर्स्ट फाइंड द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फिर जो क्लास होता है उस क्लास के अपर लिमिट को और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को यू प्लॉट. ओके, तो इसको आप प्लॉट करते हो और फिर आप ग्राफ पेपर में, ठीक है, ऑन द वाई एक्सिस यू टेक द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ठीक है, एंड देन यहाँ पे आप क्लास लेते हो एंड यू गेट ओजाइव समथिंग लाइक दिस. दिस इज हाउ यू फाइंड ओजाइव. ओके, अब ओजाइव होने के बाद आपको क्या पूछते हैं? ओजाइव ड्रॉ करने के बाद यू कैन फाइंड मीडियन फ्रॉम दैट ओजाइव, यू कैन फाइंड द लोअर क्वार्टाइल, यू कैन फाइंड द अपर क्वार्टाइल and you can find the interquartile range. ठीक है, ये चार चीज find करना आपको आता है, ये हमने कर लिया है, ठीक है, median, upper quartile, lower quartile and interquartile range. Okay, अब इसके अलावा भी कभी कभी कुछ चीजें पूछते हैं median में, ओजाइफ के sums में. Okay, तो उसके लिए मुझे उसके लिए आज का lecture important है, ठीक है. So कैसे sums है और कैसे उनको solve करना है. Okay, so first come to exercise 24E. And one more thing I want to tell, that ogive is also called as frequency curve. क्या बोलते हैं ogive को? ogive को frequency curve भी बोलते हैं. Okay, frequency curve. ठीक है, वैसे तो question में वो लोग mention करते हैं कि draw the ogive. ये ogive word वो लोग use करते हैं. और कभी नहीं भी यूज किया तो आपको समझ जाना है कि अगर आपको मीडियन फाइंड करना है एंड इट इज अ ग्रुप डेटा, सो ग्रुप डेटा में मीडियन के लिए ओजाइव चाहिए. ओके, दैट इज फॉर श्योर. बिना ओजाइव के आप ग्रुप डेटा में मीडियन नहीं फाइंड कर सकते. ठीक है, नो असीम यू डोंट हैव दैट. ठीक है, तो ओजाइव को फ्रीक्वेंसी कर्व भी कहते हैं. ओके, चलो ठीक है, तो ओजाइव तो आपको बनाने आता है, तो लेट मी गिव यू वन सम वेयर यू कैन ड्रॉ द ओजाइव एंड देन वी कैन सॉल्व द अदर टाइप ऑफ सम. सो एक काम करो, सॉल्व स्टार्ट विद द क्वेश्चन नंबर 5. सॉल्व द क्वेश्चन नंबर 5. टेक अ ग्राफ पेपर. बिफोर ग्राफ पेपर पहले जो वर्किंग करना है आपको, पहले टेबल बनाना पड़ता है, तो वो टेबल बनाओ. You have to first draw the frequency curve. तो उसके लिए पहले आपको टेबल बनाना पड़ेगा, ठीक है, तो टेबल 0 to 8, 8 to 16, 16 to 24, 24 to 32, 32 to 40.
ओके, फिर फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है 8, 35, 35, 14, 8, 8 एंड मेक द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी. See, is everyone getting the same values as I am getting? Just check the cumulative frequency values. Check, are you getting the same values? Ye values aani chahiye. Frequency is still 100. So let's take the interval of 10 here. Let's take the interval of 10. In my graph, I'm able to draw till 90. It's okay if 100 is not possible. It's okay. And then I have told you how to plot it. Higher value lena hai class ka aur cumulative frequency lena hai. And then one by one, plot these points. Plot these points on the graph paper. Okay. So first point is 8 and 8. So wo somewhere it will come here. Then 16 and 43 will come somewhere here. Then 24 and 78 will come somewhere here. 32 and 92. Oh, 92 to hai nahi. Theek hai, aapke graph paper mein I think you will get till 92 also. So 92 kahan hoga? Somewhere here hoga 92. And 100 hoga kuch yahan pe. Okay. Plot the points, come on fast, plot the points and then join them smooth. Ekdam smooth curve banna chahiye. Theek hai? Ekdam smooth curve banna chahiye. Achche se join karo ekdam. This is your ogive. This is how you should get your ogive. Okay. And then you have to find the median. Median kaise find karte? Median n is 100. So median is even hai na ye. So n upon 2. TH. So 100 upon 2. 50th term. So 50th term matlab cumulative frequency se 50th term se ek line banegi. Okay, and then usko niche trace karo. See what point you get. Kya point mil raha hai mujhe batana.
अब थोड़ा इसमें पॉइंट को सोचना मुश्किल होगा, क्यों मुश्किल होगा? बिकॉज ये एट, मतलब ये जो आपका 10 पार्ट्स है, ये जो एक आपका 2 सेंटीमीटर है, ये ठीक है, एंड दिस इज डिवाइडेड इन 8 पार्ट्स, मतलब ये 8 पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है? तो 8 पार्ट्स में डिवाइडेड है, 10 बॉक्सेस 8 पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है? तो अराउंड मतलब 1.2 बॉक्स आपका 1 यूनिट है, तो थोड़ा इसमें रफली ही काम चलेगा, ठीक है? मतलब एक बॉक्स से थोड़ा ज्यादा आपका 1 है, एक बॉक्स से थोड़ा ज्यादा. सो अगर ये आपका लेट्स से दिस इज 16, तो कुछ यहाँ पे 17 आएगा, फिर कुछ यहाँ पे शायद 18 आएगा, ऐसा. तो थोड़ा रफली ही वो काम होगा, तो आप देख लो 16 से आगे कितना आ रहा है आपको, ठीक है? मेरे हिसाब से मुझे रफली आई गेस 18 आना चाहिए, 18. एरोज बनाना मत भूलना, डोंट फॉरगेट टू मेक एरोज हियर. दिस इज द मीडियन. ऑल ऑफ यू कंप्लीट टिल हियर. 18 17 18 17. एक बार पीछे आंसर देख लो, व्हाट इज द आंसर गिवन बिहाइंड, जस्ट चेक. आई डोंट हैव द आंसर की विद मी. करेक्ट विया, दैट इज करेक्ट. या विया, जस्ट समवन टेल मी व्हाट इज द आंसर बिहाइंड द टेक्स्ट बुक. 17 दिया है क्या पीछे आंसर? 17.6. अरे बाप रे, इतना एक्यूरेट आंसर दिया है. तो ठीक है ना, 17.6 है, जिसको 17 आया उसका भी राइट है, जिसको 18 आया उसका भी राइट है, नो प्रॉब्लम. हाँ 17.5 तो वेरी गुड. नो बिलाल, देन जस्ट चेक, आप 18.5 तक लाओ आपके आंसर को. 17 करेक्ट है. हाँ इट इज करेक्ट अली, इट इज करेक्ट मंथन, करेक्ट, ठीक है, सही है. थोड़ा वही मैं क्या मैंने कहा ना कि यहाँ पे थोड़ा सा ये नंबर्स फेवरेबल नहीं है, तो थोड़ा ऊपर नीचे आएगा, बट इट्स ओके ना. 1 का हमारे प्लस प्लस माइनस 1 का एरर अलाउड है, तो देयर इज नॉट अ प्रॉब्लम विद दैट, वो एरर अलाउड है हमारे पास. अरे रीना, अब 17 क्यों रॉन्ग होगा? अभी तो बोला मैंने प्लस माइनस 1 चलता है. 17.6 आंसर है तो 17 रॉन्ग क्यों होगा? हाँ यस यस, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व इज ओजाई ओनली. यस परीक्षा, इट्स ओके परीक्षा, यू जस्ट वॉच द प्रीवियस वीडियो व्हेन आई शेयर इट एंड देन डू दिस, यू देयर इज नो प्रॉब्लम. जो टेस्ट है अभी इस वीक में, उसमें ग्राफ मोड का आ सकता है, मोड में भी ग्राफ है ना, तो वो आ सकता है. यस नाइशा नेशा, 18 इज करेक्ट. कोई भी डाउट है यू कैन सेंड मी अ मैसेज, आई एम ऑलवेज रीडिंग द मैसेजेस एंड देन आंसरिंग. ठीक है चलो, ये तो हो गया, अभी आपका फर्स्ट पार्ट हो गया, आपको मीडियन मिल गया, ठीक है. अब सेकंड पार्ट जो करना है ना, देखो सेकंड पार्ट में जो क्वेश्चन है ना, उस टाइप के क्वेश्चंस के लिए ही ये लेक्चर है कि ओजाइव तो आपको आ गया, मीडियन भी आपको आ गया, क्वार्टाइल्स भी आपको आ गया, ठीक है. अभी क्या करना है वो हमें देखना है कि अभी नेक्स्ट पार्ट के लिए हम क्या करें, ठीक है, नेक्स्ट पार्ट के लिए हम क्या करें. तो अभी क्या दिया है, आई होप ऑल ऑफ यू आर विथ मी. लिसन केयरफुली व्हाट इज गिवन इन द सेकंड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन. इफ 15% ऑफ द स्टूडेंट्स आर गिवन फ्री शिप्स, फ्री शिप्स मतलब स्कॉलरशिप समझो, ठीक है, क्योंकि फीस वेव ऑफ हो जाएगी ऑन द बेसिस ऑफ इनकम ऑफ देयर पेरेंट्स. ओके, फाइंड द एनुअल इनकम ऑफ पेरेंट्स बिलो विच द फ्री शिप विल बी अवॉर्डेड, बिलो विच द फ्री शिप will be awarded. मतलब जो टोटल 100 स्टूडेंट्स है,
ठीक है, टोटल 100% स्टूडेंट्स है, उसमें से 15% स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिलेगी, फ्री शिप मिलेगी, मतलब जिनकी इनकम कम है, ठीक है, 15% स्टूडेंट्स विल गेट 15% विल गेट फ्री शिप्स. ओके, तो जो आपके नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, ध्यान से सुनना सब लोग, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो 15% को मिल रहा है फ्री शिप. ओके, तो ये आपका नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, यहाँ पे दिस इज नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो इसका 15% कितना होगा, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितना है, 100 है, तो 15% ऑफ 100 विल बी 15 ओनली. करेक्ट, तो इसका मतलब देखो, ये जो स्टूडेंट्स यहाँ पे ग्राफ जो बनाया है ना, वो कैसे बनाया है, ये जो 8, 16, 24, 32, 40, ये क्या है, आप लोग ध्यान से क्वेश्चन में पढ़ो, ये क्या दिया है, इनकम इन थाउजेंड्स. ओके, मतलब इतने लोगों का यहाँ से यहाँ तक 8000 वाले इनकम है, यहाँ से यहाँ तक 16, यहाँ से यहाँ तक 24, 32, फिर ये 40,000 तक इनकम है, ठीक है, इनकम बढ़ते जा रही है. ओके, और यहाँ पे ये स्टूडेंट्स है ऊपर. ओके, स्टूडेंट्स है और इनकम है. अभी हमने देख लिया है कि 15% को फ्री शिप मिलेगा, 15% मतलब ये जो स्टूडेंट्स है इसमें जिनकी इनकम बहुत ही कम है, मतलब जो लीस्ट 15% में आते हैं, ठीक है. देखो, ये जो टॉप के स्टूडेंट्स है, इसको अगर मैं ओजाइव से देखूं तो इनका इनकम क्या आएगा, इनका इनकम कुछ यहाँ पे है, ठीक है, ये जो समझो टॉप 100 वाले ऊपर वाले स्टूडेंट्स देखे, उनको अगर मैं ट्रेस करूं ओजाइव से, तो उनकी इनकम 32-40,000 है, करेक्ट. तो 15% के लिए कौन से इनकम वाले आएंगे, 15% के लिए ये देखो, इतने स्टूडेंट्स, ये जो यहाँ पे है 15% स्टूडेंट्स सबसे लो इनकम वाले, ठीक है, ये है वो स्टूडेंट्स. सो मतलब ये देखो, यहां तक ये है 15% स्टूडेंट्स जिनकी इनकम कम है, ठीक है. तो ये जो लेवल है 15% वाला, यहां से आप एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करो ओजाइव तक, ठीक है, और आप देखो इसको नीचे ट्रेस करो एंड सी व्हाट वैल्यू यू गेट हियर. एट और टेन के बीच में देयर इज 12, अराउंड 12 से कुछ थोड़ा कम होगा, 11, 10 और 11 के, 10 या 11 आना चाहिए कुछ, आई थिंक यू शुड गेट 11 या 10 समझ लेते हैं, 10. नाइन तो नहीं आना चाहिए, इतना कम कैसे, 10 आना चाहिए मेरे हिसाब से, 9.5 ठीक है. पीछे आंसर है तो ठीक है ना, 10 आ रहा है तो फिर ठीक ही है वो, 10 इज ऑल राइट. ओके, सो 10 आ रहा है. इसका मतलब देखो, मैं वापस एक बार एक्सप्लेन करता हूँ कि क्वेश्चन का मीनिंग क्या था. क्वेश्चन में पूछा है कि 15% लोगों को स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है, तो 15% लोगों को स्कॉलरशिप मिलेगी मतलब 15 स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिलेगी. ओके, 15 स्टूडेंट्स विल गेट स्कॉलरशिप, 15 स्टूडेंट्स विल गेट स्कॉलरशिप, ठीक है. तो 15 स्टूडेंट्स के हिसाब से 0 to 15, नीचे से मैंने 0 to 15 लिया है क्योंकि लोअर इनकम वालों को मिल रही है, तो वो 15 स्टूडेंट्स मतलब यहाँ तक के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिल रही है, ठीक है. तो यहाँ तक के स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप मिल रही है मतलब इन स्टूडेंट्स की इनकम क्या है. सी, एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस का मतलब क्या होता है, उसका मतलब ये होता है कि हर लेवल पे किसकी कितनी इनकम है वो आपको ग्राफ से पता चलती है. जैसे 20 तक के लिए, तो 20 के लिए इनकम क्या होगी, अगर 20 स्टूडेंट्स की बात करें, 20 स्टूडेंट्स, तो 20 स्टूडेंट्स की इनकम क्या है, ओजाइव से इसको नीचे लेके आओगे आप देखोगे इनकम क्या है 20 के लिए. वैसे ही 15 स्टूडेंट्स है, अगर 15 को इनकम मिल रही है
तो कौन से लेवल तक को स्कॉलरशिप मिल रहा है, तो 10,000 जिनकी इनकम 10,000 है उन उस तक लोगों को स्कॉलरशिप मिल रहा है, जो 10,000 के ऊपर वाले लोग हैं, ये जो ये लोग हैं, ये यहाँ से ये वाले लोग, इनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रही है, ठीक है, इन लोगों को स्कॉलरशिप नहीं मिल रही है 10,000 के इनकम के ऊपर वालों को, ठीक है। जो 10,000 के इनकम के नीचे वाले लोग हैं, जिसको मैं ग्रीन से हाईलाइट करता हूँ, ये देखो ये वाले पार्ट को स्कॉलरशिप मिल रही है, ये उजैफ के पार्ट को, समझ रहा है? तो क्वेश्चन में आपको उन्होंने ये पूछा था, ओके okay? तो 10, 11, 9 जो भी आंसर आया है वो ठीक है, 12 तो नहीं आना चाहिए, ज्यादा इतना ऊपर नहीं जाना चाहिए, 12 कैसे आएगा? थोड़ा सा उजाई के कर्व को थोड़ा और अच्छे से बनाओ। देर इज नो वे टू नो बिलाल यहाँ पे आंसर करेक्ट है या नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कर सकते हम। हाँ सर, मेरे को है ना पूरा सम समझ में आया, बट आपको है ना ये कैसे समझ आया कि फ्री शिप खाली लोअर इनकम वालों को मिलता है? हाँ ऑब्वियसली ना, लोअर इनकम वालों को ही मिलेगा ना, ये फ्री शिप है, ये स्कॉलरशिप नहीं है। मतलब स्कॉलरशिप क्या होता है, जो आपके मेरिट पे आपको मिलती है, ठीक है, मतलब आपको ज्यादा मार्क्स आए तो आपको स्कॉलरशिप मिलता है, उसे स्कॉलरशिप कहते हैं, ठीक है, फॉर स्कॉलर्स। फ्री शिप का मतलब ही क्या है, फ्री किसको देंगे, जिसको उसकी जरूरत है, अच्छा ओके okay, तो फ्री शिप हमेशा लोअर इनकम वालों को मिलती है। सर, ऐसा कुछ है कि मतलब हाई इनकम वालों को कुछ मिलता है, लोअर इनकम वालों को कुछ मिलता है था? तो हो सकता है ना, क्वेश्चन बन सकता है, जैसे समझो उन्होंने उन्होंने क्वेश्चन बनाया कि जिनकी इनकम टॉप 15%, ठीक है, उन लोगों को 20% एक्स्ट्रा पे करना है, जिनकी इनकम ज्यादा है, अच्छा वैसे समझा। हाँ, तो फिर वो ऐसे आपको पूछ सकते हैं, ठीक है। इसमें और भी अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, देखो मैं बताता हूँ, और अलग टाइप का क्वेश्चन बताता हूँ एक, ओके अदर्स ऑल्सो लिसन, ठीक है, बिकॉज इसमें बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ओके, हम प्रैक्टिस तो बहुत सारा करेंगे बट बहुत सारे टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। हाँ, अभी बाय द वे इसका आंसर आपको, इसका आंसर लिखना है ना यहाँ पे, तो फाइनल आंसर आप कैसे लिखोगे? यू विल राइट हियर लाइक दिस, देयर व्हाट क्वेश्चन इज, बेसिस ऑफ द इनकम, हाउ मच बिलो विच फ्री शिप्स विल बी अवॉर्डेड। हाँ, सो द इनकम ऐसे लिखो यहाँ पे स्टेटमेंट, द इनकम बिलो विच, द इनकम, दिस इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली टुडे, द इन, मैं यहाँ पे लिख नहीं पा रहा, माय पेन टैबलेट इज नॉट वर्किंग प्रॉपरली टुडे, तो मैं आपको बोल रहा हूँ स्टेटमेंट, यू जस्ट राइट इट डाउन, द इनकम बिलो विच फ्री शिप्स विल बी अवॉर्डेड इज 10,000, या जिसको 9.5 आया तो 9,500 लिखो, जिसको 11 आया तो 11,000 लिखो, ठीक है। द इनकम बिलो विच फ्री शिप्स विल बी अवॉर्डेड, यस यस प्रत्युष, यू हैव टू राइट द स्केल, द इनकम बिलो विच फ्री शिप्स विल बी अवॉर्डेड इज, या तो 9,500 या 10,000 या व्हाटएवर यू आर गेटिंग, हाँ ठीक है रिनव, 9 आया है तो सही है, ओके okay, अब देखो मैं इसमें एक एडिशनल क्वेश्चन बना के आपको पूछता हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन आपने कैसे किया था, ये क्वेश्चन आपने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो आपके क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है वहां से आपको, देखो क्वेश्चन में आपको क्या पूछा है, आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के बारे में बताया है कि 15% स्टूडेंट्स है, ठीक है, और आपको इनकम ढूंढनी थी कि कौन से इनकम के लिए है, ठीक है। तो इसीलिए आपका ग्राफ कैसे बना, मैं एरोज बनाता हूँ यहाँ पे, यहां से यहाँ पे आपने उसको बनाया, ठीक है, वाई एक्सेस से एक्स एक्सेस पे आपने ट्रेस किया, क्योंकि आपको इनकम फाइंड करना था, ठीक है। अब जरूरी नहीं है हमेशा वो इधर से इधर ही आएगा, ठीक है, उल्टा भी जा सकता है, उल्टा जा सकता है मतलब क्या, समझो मैं आपको एक क्वेश्चन पूछता हूँ यहाँ पे, ठीक है, आई एम एडिंग अ क्वेश्चन हियर, ये कौन है, If we get 10.2, then also can we write the income as 10,000? No, no. If you are getting 10.2, मतलब आपको अगर, see, आपको 10.2 मिला है answer, but you will not write the answer as 10.2. मतलब you can write directly 10,000 also. जो भी आप लिखोगे वही check होगा, ठीक है? Even if you are getting 10.2 और आपने लिखा 10,000, तो आपका check 10,000 ही होगा. That is up to you. आप क्या answer लिख रहे हो final? अच्छा, तो मैं अभी एक क्वेश्चन ऐड कर रहा था यहाँ पे, समझो मैं अगर क्वेश्चन ऐसा पूछा होता, हाउ मेनी स्टूडेंट्स, ऐसा क्वेश्चन होता अगर एक, हाउ मेनी स्टूडेंट्स
हैव इनकम हाउ मेनी स्टूडेंट्स हैव इनकम मोर देन How many students have income more than 32,000? अगर मैं ऐसा क्वेश्चन पूछता तो आप क्या कैसे आंसर करते इसको? How many students have income more than 32,000? हाँ मतलब सर मतलब 32,000 से अबव क्या होएगा कि 32,000 से ऊपर लेके जाएंगे एक लाइन, फिर वो जिधर उदय को टच करेगा ना फिर वापस एक लाइन साइड में लेके जाएंगे, मतलब वो जो नंबर आएगा ना बाय एक्सिस पे उतने स्टूडेंट्स के पास है, मतलब -100 करेक्ट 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 -100 जो आपने बोला ना वो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट था, मैं सबको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो 32,000 मैंने यहाँ पे बोला है कि 32,000 से ज्यादा किसको है, तो आप 32,000 से पहले तो एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करोगे ऐसे ओजाइफ पे, ठीक है? आप देखो आपको किधर आ रहा है वो लाइन, ओके आई गेस वो टेबल में ही आया हुआ है 32, तो कितना है वो 32 की वैल्यू क्या है टेबल पे, मैंने इरेज कर लिया है। 32 को आपने किसके साथ 92 के साथ प्लॉट किया था ना, 92 के साथ, ओके तो फिर यहाँ से आप उसे टर्न करोगे तो वो 92 पे टच होगा, यहाँ पे ऐसा एरोज ऐसे बनाने क्योंकि आपने 32 से 92 पे लेके गए, ठीक है ये 92 पे लेके जाएंगे, ओके मतलब आपको क्या पूछा है किसकी कितने लोगों की इनकम 32,000 से ज्यादा है, 32,000 से ज्यादा मतलब इसके ऊपर वाले लोगों की बात कर रहे हैं वो लोग, ठीक है इसके ऊपर वाले लोगों की, तो मतलब 92 से ऊपर में कितने लोग हैं, 92 से ऊपर कितने लोग हैं, ये 92 वाला जो स्टूडेंट है और उसके ऊपर उनकी इनकम 32 से ज्यादा है, ठीक है इन लोगों की इनकम, तो मतलब इसके ऊपर कितने लोग हैं, ओके तो इसके ऊपर कितने लोग हैं, तो आप करोगे 100 माइनस, नहीं टोटल 100 लोग हैं ना, तो 100 माइनस तो जो 8 स्टूडेंट्स हैं ना ऊपर के 8 स्टूडेंट्स उनकी इनकम 32,000 से ज्यादा है, समझ में आ रहा है कैसे आता है आंसर 8 स्टूडेंट्स, ओके आई होप ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, मुझे आपको कॉन्सेप्ट समझाना है, क्वेश्चंस तो बहुत सारे टाइप के बनते हैं इसमें, ओके सो विदाउट ड्रॉइंग द ओजाइव कैन वी डायरेक्टली लुक एट द टेबल एंड डू इट वॉज पॉसिबल बिकॉज देर वॉज अ वैल्यू हियर, ठीक है अगर मैं इस क्वेश्चन को चेंज कर दू तो अगर मैं 33,000 कर लू यहाँ पे तो आपको ओजाइव चाहिएगा, बिना ओजाइव के नहीं कर पाओगे। समझ में आया ये कैसे टाइप के क्वेश्चन है, तो अभी बहुत सारे इसमें एग्जाम्पल्स तो बहुत सारे है, तो वी विल डू वन मोर सम नाउ, बट आई होप सबको समझ गया है कि ओजाइव बस ये बस दिस इज वॉट ऑल ओजाइव इज अबाउट, बस ऐसे टाइप के और क्वेश्चन आएंगे ओजाइव में और कुछ नहीं होगा, ठीक है तो अगर ये आपका हो चुका है इफ यू हैव कंप्लीटेड दिस सो आई वांट यू टू सॉल्व क्वेश्चन नंबर 7 नाउ, क्वेश्चन नंबर 7 अच्छा थर्ड पार्ट भी है क्या इसमें, थर्ड पार्ट क्या है, कैलकुलेट द अरिथमेटिक मीन, अच्छा मीन कैलकुलेट करना है तो फिर वो मीन तो डायरेक्ट मेथड से करना पड़ेगा, ठीक है वो डायरेक्ट मेथड से करना पड़ेगा वो, ठीक है दैट यू कैन डू इट एज होमवर्क, आपको आता है मीन करना, ओके डायरेक्ट मेथड से मीन सॉल्व कर लेना उसमें, ओके यस परीक्षा नो प्रॉब्लम, डायरेक्ट मेथड से आपको मीन फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है उसको जाने दो अभी, वो आप बाद में भी कर सकते हो, यू कैन डू दैट लेटर, मिड वैल्यूज करना पड़ेगा, यस डायरेक्ट मेथड के लिए मिड वैल्यूज करना पड़ेगा, जो फर्स्ट रो होता है वो एक्स होता है, अहमद फर्स्ट रो इज एक्स एंड सेकंड रो इज दिस, सेकंड रो इज वाई, ओके चलो क्वेश्चन नंबर 7, लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 7,
पहले तो टेबल बना दो, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड करो, प्लॉट करो ग्राफ पे, ओजाइव बनाओ और मीडियन फाइंड करो। इतना कंप्लीट कर दो, फिर हम आगे का देखेंगे क्या है। तब तक मैं अभी कुछ बना लेता हूँ यहाँ पे मेरे हिसाब से, एंड यू ऑल्सो मेक। अरिथमेटिक मीन मीन्स मीन, नॉर्मल मीन जो आप हमसे 24A और 24B में किया है उसी को मीन, वही अरिथमेटिक मीन होता है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी फाइंड कर लो फटाफट, फाइंड द क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। हाँ इट्स ओके, अगर 90 तक ही फिट हो रहा है तो ठीक है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। 90 तक करो, जहां तक फिट हो रहा है वहां तक करो। करेक्ट नेत्रा, IN इज 120, सो मीडियन होगा 120 अपॉन 2, दैट इज 60th टर्म। ठीक है, फिर आप प्लॉटिंग करो ये हायर वैल्यूज। मैंने पूरी हायर वैल्यूज नहीं लिखी है, मैंने सिर्फ, मैंने पूरा क्लास नहीं लिखा है, सिर्फ हायर वैल्यूज लिखी है, आप लोग पूरा लिखना। इसको प्लॉट करो,
अच्छा वाई एक्सिस में आपके पास 120 है ना, तो 120 का क्या करोगे आप लोग, 10 का इंटरवल्स लोगे तो भी आई गेस फिट नहीं होगा। तो एक काम करो, 20 का इंटरवल्स ले लो, 20 का इंटरवल्स, 10 का इंटरवल से तो फिट नहीं हो पाएगा, 12 लाइंस तो नहीं होगे ना आपके पास, दैट वुड बी अ प्रॉब्लम। हो रहा है क्या जिसके पास ग्राफ बुक है बड़ा, तो आप देख लो जिनका हो रहा है, इट इज फिटिंग ना, हाँ तो ठीक है हो रहा है तो कर लो फिर, कर लो कर लो, खाली लास्ट का एक आध वैल्यू नहीं आया तो इट्स ओके, तो 10 10 का ही लो फिर, 30 40 50। टेन टेन का इंटरवल इज बेस्ट, वो सबसे बेस्ट चीज है 10 का इंटरवल। ओके चलो प्लॉट करो, तो 10 के लिए इट इज 5, ये है 0.1, 20 के लिए इट इज 14, 30 के लिए इट इज 30, 40 इज 52, 50 इज 78, 60 इज 96, 70 इज 107, 80 इज 113, 90 इज 117, ऐसे आ गया कि जाएगा ऊपर ऊपर थोड़ा, कुछ ऐसा ग्राफ आएगा। अब इसको ज्वाइन करके मीडियन बनाते हैं, ठीक है? पीछे चेक करो, व्हाट इज द आंसर गिवन बिहाइंड फॉर द मीडियन, 60th टर्म इज द मीडियन, पीछे आंसर क्या दिया है मीडियन का, 60 मीन्स यहां से 43 आंसर है क्या पीछे, ठीक है आंसर क्या है मीडियन का, आई एम गेटिंग एज 43, हाँ मुझे 43 ही आ रहा है, 43 आना चाहिए। जिसको देखो जिसको कुछ 46 वगैरह आ रहा है, प्लीज चेंज योर आंसर, प्लीज मेक श्योर यू आर गेटिंग इट करेक्ट। सर अभी ये सब में मेरे को 43 से बहुत क्लोज आ रहा है, मीन्स 42.5 टाइप नहीं आ रहा, मेरे को बहुत क्लोज आ रहा है, तो उसको राउंड ऑफ कर देते हम लोग, हाँ कर सकते हो, तो वो रॉन्ग नहीं होगा ना? नहीं जो आप लिखोगे वही चेक होगा ना, वहां पे जो लिखोगे वही चेक होगा। ओके 43.5, 42 इज करेक्ट, डोंट वरी, ये 43 आया है, ठीक है, दिस इज योर मीडियन, ये फर्स्ट पार्ट हो गया हमारा। मीडियम तक हो गया सबका, देन वी कैन डू द सेकेंड पार्ट। मीडियम तक अगर आपका हो गया है तो वी कैन डू द सेकेंड पार्ट नाउ। शान योर लास्ट 3 पॉइंट्स प्लॉट नहीं हो रहा है, तो आपका ग्राफ पेपर छोटा है मुझे ऐसा लग रहा है, बाकी सबके ग्राफ पेपर में हो रहा है तो
अब एक बार चेक करो, थोड़ा बड़ा वाला ग्राफ पेपर लो जहाँ पे थोड़े ज्यादा बॉक्सेस होंगे। बहुत छोटा ग्राफ पेपर लग रहा है मुझे आपका। ठीक है, सबका हो गया है, आई होप सबका ये हो चुका है। तो अभी हम ये कर सकते हैं एक बार, नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, सब क्वेश्चन पे ध्यान दे सकते हैं। ठीक है, व्हाट इज इट गिवन? द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु ऑब्टेंड, फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु ऑब्टेंड 75% मार्क्स इन द टेस्ट। ठीक है, मतलब फाइंड द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स फाइंड करना है, मतलब आपका आंसर यहां से आएगा। ठीक है, हु ऑब्टेंड मोर देन 75% मार्क्स। ओके, तो 75% मार्क्स, सबसे पहले तो मार्क्स है कितने, टोटल टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितने हैं, आप देखो क्वेश्चन में टोटल नंबर ऑफ मार्क्स कितने हैं, 100 है करेक्ट टोटल नंबर ऑफ मार्क्स। तो 75% ऑफ 100, 75% ऑफ 100 कितना होता है, 75। ओके, देखो ये फाइंड करना बहुत जरूरी है, ये करना बहुत जरूरी है। ठीक है, क्योंकि जरूरी नहीं है हर बार मार्क्स 100 हो, कभी मार्क्स 90 हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं, तो उसका 75% निकालना पड़ता है आपको। ठीक है, नेत्रा 45 नहीं, 44 तक चलेगा, 45 नहीं चलेगा, थोड़ा सा मीडियन आप वापस चेक करो आपका। ठीक है, अब 75% ऑफ द मार्क्स, तो मतलब मार्क्स 75, तो 75 मार्क्स में 75 कहाँ आएगा, यहाँ पे है मार्क्स में 75। सो यहां से एक स्ट्रेट लाइन बनाओ 75 से। तो मैंने इसको ऊपर ट्रेस किया है एंड आई एम सीइंग व्हाट आंसर आई एम गेटिंग फॉर 75। तो कितना आ रहा है आपको, आप देखो जरा, आप लोगों को क्या वैल्यू आ रही है यहाँ पे। 110 से थोड़ा ऊपर कुछ आ रहा है मुझे, 110 या 110 से थोड़ा ऊपर, 111 वगैरह समझ लो, ऐसा कुछ 110 ही आ रहा है मोस्टली लोगों को, मुझे जो आंसर्स भेज रहे हैं सब, मोस्ट ऑफ यू आर गेटिंग 110। ठीक है, तो लेट्स कंसीडर इट 110। ओके, मतलब उन्होंने क्या पूछा है, हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर स्कोरिंग मोर देन 75% मार्क्स, मतलब इस लेवल के ऊपर कितने स्टूडेंट्स हैं। तो इसके ऊपर हो गए 1, टोटल टोटल 120 है और मेरा लेवल आया 110, तो ऊपर 10 स्टूडेंट्स हुए। ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा, 120 माइनस 110 दैट इज 10 स्टूडेंट्स। ठीक है, यहाँ पे लिखना, स्टेटमेंट लिखना है यहाँ पे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, यहाँ पे ऐसा लिखना, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आर गेटिंग मोर देन 75% मार्क्स, 10 स्टूडेंट्स है। ठीक है, तो 10 स्टूडेंट्स का आंसर मिल गया। ठीक है, थोड़ा पॉइंट में आ रहा है तो थोड़ा राउंड ऑफ कर लो, आप देख लो इज इट ओके। 9 आया तो भी चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, चलेगा 9 आया तो भी, या 11 आया तो भी ठीक है, थोड़ा एक आध ऊपर नीचे चलेगा, तो जितना हो सके उतना अपने ग्राफ को एक्यूरेट रखने की कोशिश करो। ट्राई के आपका जैसे जैसे आप अलग सम्स करते जाओ और सम्स करते जाओ, योर आंसर इम्प्रूव, इट कम्स क्लोजर टू द वैल्यू गिवन बिहाइंड द टेक्स्ट बुक। ठीक है, सेकेंड पार्ट इज डन, वी कैन गो टू द थर्ड पार्ट ऑफ द क्वेश्चन। थर्ड पार्ट पे जा सकते हैं, थर्ड पार्ट में क्या दिया है, द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु डिड नॉट पास इन द टेस्ट, इफ द पास परसेंटेज वॉज, इफ द पास परसेंटेज वॉज 40, पास परसेंटेज वर 40 का मतलब क्या है कि 40% मार्क्स आने चाहिए तो आप पास हुए हो। ठीक है, 40% मार्क्स आर पासिंग मार्क्स। ठीक है, पासिंग मार्क्स कितने हैं, 40% मार्क्स पासिंग मार्क्स है। ठीक है, तो वो पूछ रहे हैं कि कितने स्टूडेंट्स पास नहीं हुए, द नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हु डिड नॉट पास द टेस्ट। ओके, तो पहले तो मुझे 40 से एक मार्क्स में 40 से एक लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी यहां से।
और फिर इसको यहाँ पे लेफ्ट में लेके जाना पड़ेगा कुछ ऐसे। एक्चुअली 40 की वैल्यू के लिए टेबल में क्या वैल्यू आई थी 40 के लिए, वही एग्जैक्ट होगा ना, 40 के लिए 52 वैल्यू थी क्या? हाँ तो 52 ही आएगा फिर तो। फिफ्टी टू आ रहा है ना, ठीक है तो परफेक्ट 52। तो इसका मतलब ये जो 52 वाला लेवल है इसके ऊपर के सारे लोग पास हो गए, उनको 40% से ज्यादा मार्क्स मिले, ठीक है। तो 52 के नीचे के लोग फेल हो गए, करेक्ट। 52 के नीचे वाले जितने लोग हैं ये सारे फेल हो गए, दीज आर फेलियर्स, ठीक है। नो जियाली, ये नीचे वाले स्टूडेंट्स फेलियर है। ये नीचे वाले कितने स्टूडेंट्स है, आप लोग पीछे आंसर चेक करो क्या मिल रहा है पीछे आंसर। सर आई हैव अ डाउट, हम लोग 52 कैसे काउंट कर सकते हैं, क्योंकि 40 इज द पास राइट, सो 40 विल नॉट बी इंक्लूडेड राइट, 40 विल नॉट बी इंक्लूडेड बिकॉज जिसको 40% आया वो भी तो पास हो रहे। हाँ यस यस, तो वो आप उसका आंसर फिर 51 लिखो, ठीक है। बट एक्चुअली जनरली हाँ व्हाट यू आर सेइंग इज करेक्ट, आपको वो जो जिस पर्सन को 40 मार्क्स मिले है ही इज आल्सो कंसीडर्ड एज पास, बट मे बी टेक्स्ट बुक का जो वैल्यू होगा उनको 51 के आसपास आया होगा या 52 आया होगा, एक ऊपर नीचे चलता है, ठीक है। तो सर वी शुड राइट 51 ओनली राइट, क्योंकि वो फिर 20-30 में आ जाएगा। क्या 20-30 में? सर अभी इसमें 52 इज 30-40 राइट, सो इफ वी टेक वन लेस देन इट विल कम फ्रॉम 20-30 एंड 30-39 वैसा आ जाएगा ना, सो 51 राइट। बट सी बेटर है कि आप 52 ही आंसर रखो, ठीक है, बिकॉज ये जो केस है ना वो लोग कभी कंसिडर ही नहीं करते टेक्स्ट बुक में जो आंसर मिलता है सीधा उसी को आंसर ले लेते हैं। तो आप भी इतना टेंशन मत लो कि वो जस्ट जो बॉर्डर पे है वो पास हुआ है या नहीं हुआ है, इस चीज का टेंशन मत लो, ठीक है। जो वैल्यू डायरेक्टली आ गई ना उसको लिख दो, बिकॉज टेक्स्ट बुक में मैंने सॉल्व एग्जाम्पल्स में भी देखा है कि वो लोग ये चीज नहीं कंसिडर करते, तो इसीलिए आप भी सीधा लिख दो 52 0-52 इतने लोग फेल हुए हैं, सो 52 स्टूडेंट्स फेल्ड, दैट इज योर आंसर। ओके ओके सर, ठीक है। 52 ये तो मतलब डायरेक्टली आंसर था बिकॉज 40 वैल्यू ऑलरेडी आपके टेबल में थी, तो ये आपको इजीली मिल गया। ओके और फिर लास्ट क्या पूछा है, लास्ट दे आर आस्किंग यू द लोअर क्वार्टाइल, लोअर क्वार्टाइल पूछ रहे हैं। लोअर क्वार्टाइल मतलब Q1। रीनव अगर उन्होंने ऐसा पूछा होता कि कितने लोग पास हुए हैं तो आप ये ऊपर का नंबर लेते और 120-52 करते, पास पूछते तो ऊपर वाले लोग हैं और ऊपर वाले लोग चाहिए मतलब 52 से लेके 120 तक, तो आप 120-52 करते। बट अगर नीचे के लोग चाहिए तो वो तो ऑलरेडी काउंटेड है ना 0 से 52, ठीक है, तो वो आपको डायरेक्ट आंसर मिलता। अब फोर्थ क्वेश्चन इज Q1 क्वार्टाइल। क्वार्टाइल का फॉर्मूला Q1 मतलब लोअर क्वार्टाइल, तो वो क्या होता था N/4, ठीक है। तो टोटल कितने स्टूडेंट्स है 120 अपॉन 4, तो आपको आएगा 30th term। सो 30 से आप लाइन बनाओ, CF से लेके जाते हमेशा याद रखना, और आई गेस 30 के लिए 30 ही था, सो ये हो जाएगा आपका लोअर क्वार्टाइल। You will get the lower quartile as 30. Thank you.
अच्छा अगर 30 वाली लाइन ना ड्रॉ करे तो चलेगा, क्योंकि फॉर्मूला नहीं नहीं ड्रॉ नहीं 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 ड्रॉ करना क्योंकि आपको लिखना पड़ता है वहां पे लोअर क्वार्टाइल, ऐसा ग्राफ से ही करना पड़ता है। हाँ 29 आया तो भी ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, 29 भी ठीक है। सर अगर ना क्वेश्चन में डायरेक्टली इंटरक्वार्टाइल पूछा है तो है ना ये फाइंड करना ही पड़ता है ना कंपलसरी, हायर और हाँ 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 यस यस, अगर लोग इंटरक्वार्टाइल रेंज पूछेंगे तो आपको पहले Q1 और Q3 फाइंड करना पड़ेगा, फिर ही आप इंटरक्वार्टाइल ले सकते हो। बिकॉज़ ना फर्स्ट सम में ना सेकंड सब क्वेश्चन वही है, डायरेक्ट इंटरक्वार्टाइल पूछा है। अच्छा अच्छा हाँ, तो आपको करना पड़ेगा। यस और सर उसमें भी चलता है वन प्लस माइनस? हाँ हाँ, बिकॉज आपका Q1 और Q3 की वैल्यूज ही अगर अलग अलग आएगी तो फिर आपका वो रेंज भी थोड़ा चेंज हो ही जाएगा ना। अच्छा ओके सर ठीक है यस, और स्केल भी लिख दो। यस स्केल क्या रहेगा, एक्स एक्सिस पे 10, 2 सेंटीमीटर इज 10 यूनिट्स, और वाई एक्सिस पे भी 2 सेंटीमीटर इक्वल्स 10 यूनिट्स, और यूनिट्स मत लिखो यहाँ पे, आपको पता है कि वो क्या है। तो एक्स एक्सिस पे आपका 10 मार्क्स होगा, 2 सेंटीमीटर इक्वल्स 10 मार्क्स, ठीक है, एक्स एक्सिस पे 2 सेंटीमीटर इज 10 मार्क्स। और वाई एक्सिस के लिए 2 सेंटीमीटर इक्वल्स 10 स्टूडेंट्स। ओके ठीक है, ये हो गया। नाउ जस्ट मैं आपको बता रहा हूं कुछ चीजें, देखो हाँ ऐसे आप स्केल में यूनिट्स भी लिख सकते हो ओके, बट बेटर होता है ना, ज्यादा करेक्ट चीज अगर हम लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे दिया है मार्क्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो अच्छा होगा कि आप मार्क्स और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ही लिखो, दैट इज ऑलवेज बेटर। ओके नाउ जस्ट टेक अ लुक एट द क्वेश्चन नंबर 11, जस्ट टेक अ लुक, सॉल्व नहीं करना है, जस्ट टेक अ लुक। उन्होंने कुछ टेबल दिया है आपको, ठीक है, एंड उन्होंने नीचे लिखा है ड्रॉ एन ओजाइव ऑफ द गिवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑन द ग्राफ शीट taking 2 centimeter equals 1000 on one axis and 2 centimeter equals 50 employees on the other axis. तो देखो इस बार उन्होंने स्केल क्वेश्चन में ही दिया है, आई एम टॉकिंग अबाउट क्वेश्चन नंबर 11, उसमें उन्होंने स्केल दिया है आपको 2 centimeter equals 1000 on one axis and 2 centimeter equals 50 employees on other axis. ठीक है, मतलब आपको समझ में आएगा एक्सिस क्या है, जो 1000 में दिया है मतलब वो मंथली इनकम है तो वो एक्स एक्सिस पे आएगा, और जो 50 एम्प्लॉयज दिया है वो वाई एक्सिस पे आएगा। ठीक है, तो जो उन्होंने दिया है वही स्केल आपको लेना पड़ेगा, ठीक है, देयर इज नो ऑप्शन हियर, जो स्केल दिया है वही लेना है, चाहे वो स्केल बड़ा हो छोटा हो, फिट नहीं हो रहा है थोड़ा फिट हो रहा है, जैसा भी है आपको वही लेना होगा और उसी से सॉल्व करना है। ओके तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। अभी देखो आप अगर जस्ट टेक अ लुक एट क्वेश्चन नंबर 8, 11, 13, ये सारे वो क्वेश्चंस हैं जिसमें आपको ओजाइव तो बनाना ही है, तो उसके साथ कुछ एडिशनल क्वेश्चंस भी है एक दो, जैसे हमने आज किए वैसे। यस विया, एज पर योर ग्राफ यू विल हैव टू डू दैट। तो ये सब जो क्वेश्चंस है 8, 11, 13, 19, ये सब क्वेश्चंस 22, इन सब क्वेश्चंस में आपको ओजाइव बनाना है एंड देन उसके बाद के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ओके सो यस अक्ष, हां सर जो 11th क्वेश्चन है ना जिसमें बोला है कि y एक्सिस 2 सेंटीमीटर इक्वल 50 एम्प्लॉइज लेने का है, बट फिर ना उसमें ना क्या आएगा ना, वो एक जो छोटा बॉक्स होता है ना 2 सेंटीमीटर का होता है ना, तो एक छोटा बॉक्स वो कितना आएगा, 5 एम्प्लॉइज हो जाएगा वो। हाँ फ्लाई एम्प्लॉयज ना डिवाइड कर दो ना, आपके टोटल 2 सेंटीमीटर आपके मतलब 10 छोटे बॉक्स होते हैं, तो 50 एम्प्लॉयज डिवाइड बाय 10 कर दो तो एक छोटा बॉक्स आपका 5 एम्प्लॉयज हुआ। तो 5 एम्प्लॉयज है ना, बट सर बाद में कुछ ऐसे पॉइंट वगैरह में आ गया तो मैं वो जाए मैं तो राउंड ऑफ करो, राउंड ऑफ करो, कुछ नहीं कर सकते हम, जो भी नियरेस्ट लग रहा है वैसा राउंड ऑफ कर देना। अच्छा
अच्छा वैसा होता है ओके सी ये ग्राफ है तो यहाँ पे एक्यूरेट वैल्यू नहीं मिलेगा. एक्यूरेट वैल्यू कहाँ मिलता है, जैसे आपने मीन फाइंड किया, आप डायरेक्ट मेथड यूज करके मीन फाइंड कर रहे हो, वहां पे एकदम एक्यूरेट वैल्यू आना चाहिए, पॉइंट भी सही होना चाहिए. बट जब ग्राफ आ जाता है ना तब थोड़ा सा चलता है ऊपर नीचे. ठीक है सर, एक क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है ना वो उनको समझाया नहीं, क्या पूछ रहे हो तुम? एट्थ क्वेश्चन का सेकंड पार्ट, द वेट अबाउ विच द हेवीएस्ट 30% स्टूडेंट्स फॉल. हेवीएस्ट 30% मतलब ऊपर, जैसे जो आपका वेट है, समझो यहाँ पे उन्होंने क्वेश्चन नंबर 8 में वेट क्या दिया है, 40 से लेके 80 तक है वेट. ठीक है 40 से लेके 80, तो टॉप 30% लोग, टॉप 30% लोग वो ऐसे पूछ रहे थे, वेट अबाउ विच टॉप 30% ऑफ स्टूडेंट्स फॉल. सबसे पहले तो स्टूडेंट्स कितने हैं, 200 स्टूडेंट्स है क्वेश्चन में दिया हुआ है, 200 स्टूडेंट्स. तो टॉप 30% कितना होगा, 200 का 30% होता है 60, आपको आएगा 60. ठीक है तो जो आपका ग्राफ बनेगा ना उसमें ऊपर के 60 लोग, ऊपर से 60 काउंट करना पड़ेगा आपको. ठीक है ऊपर से 60 हम करेंगे, ये वाला सम भी आज नहीं करेंगे, आज इतना ही करेंगे. तो ये ऊपर से 60 और फिर उस 60 वाले लेवल से आप ऐसे ओजाइव बनाओगे नीचे, और आप देखोगे वो वेट क्या आ रहा है उसके लिए वैसा. ओके सर. ओके ये जो क्वेश्चंस है, क्वेश्चन नंबर 8 11 13 ये हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे. ठीक है यस प्रिशा. सो व्हाट डिड यू से इन लास्ट 5 मिनट्स, एक्चुअली आई गॉट डिस्कनेक्टेड. सो सी व्हाट आई सेड इज दैट क्वेश्चन नंबर 8 11 13 these are the questions which we did, these are the type of questions which we did today. ठीक है we did not start any new sum and and just I was saying that in question number 11 the scale is already given, so you have to use that scale only. So you did not say to do any sum or anything like that. Nothing. Okay sir. So you are going to do 11 sum right? हाँ we will do all the sums. हम करेंगे ठीक है. मीन वाले सम मैं नहीं करूंगा इस एक्सरसाइज में से, मीन वाले सम्स आप लोगों को आते हैं तो वो मैं जब होमवर्क दूंगा ये एक्सरसाइज का तो आपको खुद से कर लेना है वो सॉल्व. मोड वाले सम्स भी मैं सॉल्व नहीं करूंगा, मैं सिर्फ ओजाइव वाले सम सॉल्व करूंगा आपके साथ. ठीक है सो दैट्स इट फॉर टुडे. टुडे विल स्टॉप हियर. इन द नेक्स्ट क्लास विल कंटिन्यू विद ओजाइव सम्स.